मैं हूँ महिंद्रा थार और मेरे सामने ये सब बेकार। चड्ढा समझाओ इसे, समझाओ। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। अच्छा मेरी कंपनी इंडिया की है तो इंडिया वाले लाइक एंड सब्सक्राइब करो, नहीं तो थार की बेइज्जती हो जाएगी। वो तो आज तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मैं ब्रिटेन का ब्रांड हूँ और भाई मैं भी इंडिया का ही ब्रांड हूँ। मेरा इंजन 184 सीसी का होता है जो 130 bhp का पावर देता है, और तुम दोनों का मेरा इंजन 5660 सीसी का होता है जो 123 HP का पावर देता है। और बेटा मेरा इंजन 6692 सीसी का होता है जो 250 bhp का पावर देता है। मैं ऑफरोडिंग का किंग महिंद्रा थार हूँ और मेरी प्राइस है 12 से 18 लाख रुपए। मैं भी 4x4 में आती हूँ और मेरी प्राइस है 40 से 45 लाख रुपए। और भाई मैं तो मेहनत करने के लिए बना हूँ और मेरी प्राइस है 25 लाख रुपए। तो दोस्तों आपकी पहली सवारी कौन सी है, सब्सक्राइब करके कमेंट में बताओ।